हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल हन्नू गुड ब्लॉग। होप करती बहुत अच्छे हो गए, आप खुश हो गए और हैप्पी हो गए। तो आज है संडे, तो सबका लेट हुआ है और अभी टाइम हो रहा है 9:30। तो अभी समझ नहीं आ रहा क्या करना है। कोई ना नहाया है, सब अभी उठे हुए हैं। मैं रेडी हो चुकी हूँ, मैंने नहा लिया है। एक्चुअली संडे को ना सबसे बड़ी दिक्कत होती है ब्रेकफास्ट की, क्या बनाना है। तो हमारा डिसीज़न हुआ है कि हम पोहे बनाएंगे, क्योंकि सब पोहे खा लेते हैं और इतनी ज़्यादा हैवी भी नहीं होते हैं। तो मैं चाह रही हूँ पोहे बनाने। आपको मैं दिखाऊँ हन्नू क्या कर रही है। आप हन्नू को देखो, ये हन्नू का सुबह सुबह मोबाइल स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि इसे शांत बिठाने का यही तरीका है। और अभी जो अपनी गुन्नू है वो सो रही है। जैसा मैंने आपको बताया कि कुछ काम नहीं हो रखा है, बस अभी बाई भी नहीं आई है, सब काम लेट हुए हैं, तो काम लेट ही होना है सारा। चलिए हम पोहे बनाने के लिए चलते हैं, आप बने रहिएगा ब्लॉग में। गुन्नू उठ गया, गुड मॉर्निंग। गुन्नू के पापा, गुन्नू गुन्नू पकड़ दो। कितना शांत लग रहा है सुबह सुबह। तो चलिए चलते हैं हम लोग। पोहा बनाने की तैयारी मैं कर चुकी हूँ। मैंने आलू काट दिए, प्याज काट दिया, टमाटर, हरी मिर्च, ये मैं पोहे में डालूँगी। और ये हमारे पोहे भीग रहे हैं। इसे मैंने क्या किया है, एक भगोने में कुछ मतलब 3-4 मुट्ठी पोहे लेके उसे भिगा के, मतलब कि पानी में एक बार भिगा के इससे मैंने छान दिया है। और छान के थोड़ी देर मैंने ऐसे रख दिया, इससे कि इसका जो पानी है नीचे निकल जाए। ठीक है, तो चलो हम बनाना शुरू करते हैं। मैंने कढ़ाई रख दिया, कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल दिया। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, थोड़ी मूंगफली को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। पोहे में मूंगफली बहुत अच्छी लगती है, इसलिए सबसे पहले इसको हम फ्राई करते हैं, ताकि इसका जो कच्चापन है ना वो दूर हो जाए, थोड़ा कुरकुरापन आ जाए। मूंगफली को मैंने 1 से 2 मिनट तक फ्राई किया है। अब ये बिल्कुल फ्राई हो चुकी है, क्योंकि इसका कलर ना हल्का हल्का डार्क ब्राउन हो गया है। तो वह हम क्या करेंगे, गैस को बंद करके इस मूंगफली को अलग निकाल देंगे एक प्लेट में। तो मूंगफली जो है हमारी फ्राई हो चुकी है, हमने निकाल दी। तो हम उसी ऑयल में मैंने क्या किया, थोड़ी सी राई डाल दी है। ठीक है, राई डालने के बाद मैं क्या करूँगी, इसमें प्याज डाल दूँगी। अब प्याज के साथ साथ ही मैं इसमें आलू भी मिक्स कर दूँगी, ताकि आलू जो है जल्दी गल जाएँ और प्याज जले भी ना, दोनों एक साथ ही थोड़े फ्राई हो जाएँ। तो मैंने डाल दिया, मिक्स कर दिया। अब क्या करूँगी, मैं इसमें थोड़ा सा ना नमक होता है, थोड़ा नमक इसमें डाल दूँगी। नमक से क्या होगा, जल्दी गल जाएंगे। फ्लेम हम लो रखेंगे। मेरे आलू फ्राई हो चुके थे, मैंने अब टमाटर डाल दिया, हरी मिर्च डाल दिया। मैं थोड़ा सा इसको थोड़ी सा फ्राई करूँगी, मतलब 30 सेकंड मान लो, और ये टमाटर भी थोड़े गल जाए। टमाटर और हरी मिर्च गल गई हैं। अब मैं क्या करूँगी, इसमें हल्का सा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और हल्दी। मैं पोहे में बस यही डालती हूँ, मैं मिर्च नहीं डालती, लाल मिर्च, क्योंकि कभी हम लोग भी खा लेती है, इस वजह से मैं नहीं डालती हूँ। अगर आपको अच्छी लगती है आप डाल लेना, वैसे अच्छी लगती है पोहे में लाल मिर्च। मैंने पोहे इसमें डाल दिए हैं।
और पोहा को मिक्स भी कर दिया है। अब मैं क्या करूँगी, मूंगफली भी इसमें मिक्स कर दूँगी। अगर आपको नमक कम लगता है तो एक बार टेस्ट कर लेना, अगर कम है तो उसमें डाल देना। हमारे पोहे बन गए हैं। अब लास्ट हम इसमें क्या करेंगे, हम इसमें नींबू स्क्वीज़ कर देंगे। ठीक है, डिपेंड करता है आपको कितना नींबू पसंद है। अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप 2 नींबू की स्क्वीज़ कर सकते हैं। मैंने तो एक ही किया है। मिक्स कर देंगे। टन मेरे पोहे रेडी हो चुके हैं। मैंने थोड़ा सा हरा धनिया इसमें डाल दिया है, अच्छा लगता है हरा धनिया। टन मेरे पोहे तैयार हो गए हैं और मैंने इसमें ना थोड़ा हरा धनिया मिक्स किया है क्योंकि हरा धनिया बहुत अच्छा लगता है। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। मेरे पोहे सर्व हो चुके हैं। मैंने इसमें थोड़ी सी भुजिया ऊपर से डेकोरेट करने के लिए डाल दी है, तो बिल्कुल तैयार हैं। चलो मैं इन्हें देके आती हूँ अपने हस्बैंड और अपनी माँ को। तो फाइनली हमारा ब्रेकफास्ट हो चुका है। सब ने पोहे खा लिया, सबको पोहे बहुत अच्छे लगे। यहाँ तक कि हन्नू ने भी आज पोहे खाए हैं। तो नाश्ता कंप्लीट और बाई भी आ गई है, घर भी साफ़ हो गया है। अब हमारा सेकंड काम क्या है, बच्चों को नहलाना। तो स्टार्ट करते हैं हन्नू से। हन्नू अपनी ये ली, हन्नू नहीं नहीं करे, बोलो हाँ हाँ बोलो। इतना गंदा मुंह बना रखा है देखो। कंसंट्रेट। सुबह से मस्ती करने में है। गुन्नू जो है वो सो रही है। एक्चुअली गुन्नू की 2 दिन से ना तबीयत बहुत ख़राब हो रही है। ख़राब भी नहीं कह सकती, मतलब थोड़ी ढीली हो रखी है। उसको कोल्ड कफ हो रखा है। रात भर तो सो भी नहीं पाई थी कल। मेरी गोदी में सो जा रही थी, मैं नीचे रख रही थी तो उसका रोना चालू, मतलब पूरी रात उसने ऐसे ही किया। अब थोड़ा सो रखी, उसे दवाई दी है तो उसको नहलाना अभी देखते हैं क्या करना है क्या नहीं करना, क्योंकि अभी वेदर ही ऐसा हो रखा है कि हर बच्चे की तबीयत ख़राब हो रही है। तो देखो क्या होता है। चलो अब हम हन्नू को नहलाने के लिए चलते हैं। गुन्नू उठ गई है। गुन्नू खाओगे बेटू? जुकाम हो गया, खांसी हो गई, क्या खड़ा होगा? अच्छा ऐसे अच्छा ऐसे सुस्त हो गया बेटा। ताकत दो। अच्छा चलो बच्चा, चल अच्छा ठीक है, नहीं कर रही मैं कुछ, ठीक है। सो जाओ, सो जा सो जा सो जा गुन्नू, सो जा गुन्नू। बहुत ज़्यादा सुस्त हो गया है हमारा। खेलना भी चाहता है बट नहीं खेलता। गुन्ना गुन्ना देख, रिची क्या हो गया बेटे को? सब कह रहे हैं कुची इतना सुस्त अच्छी नहीं लगती। हनु ने नहा लिया है। हनु हनु हाय बोलो, इधर देखो, मेरे को देखो, मम्मा को हाय बोलो। हनु को मैंने नाइट सूट बना दिया, मतलब नाइट फ्रॉक। इसी फ्रॉक जो है नाइट सूट जैसी लग रही है। ये कौन है? ये कौन है? हन्नू गई। ओ मेरा बच्चा, आजू भी आ गए। इसके तो आजू आ गए। और खुश हो गया मेरा बच्चा। अभी टाइम हो रहा है 11:30 और ब्रेकफास्ट हो गया है। हनु नहा लिया, गुन्नू मस्ती कर रहा है।
दिन के खाने का सोचेंगे क्या बनाना है, अभी कुछ समझ नहीं आ रहा, क्योंकि ना किसी का भी ऑयली खाने का मन नहीं करता। गर्मी इतनी हो रही है और उसमें ऑयली खाना, एक्चुअली मैं तो छोड़ना ही चाहती हूँ ऑयली, क्योंकि ना मेरे सी सेक्शन हुआ है, दोनों जो हन्नू गुन्नू है मेरी दोनों सी सेक्शन से हुई है, जिससे मेरा वेट काफ़ी गेन हो गया है, तो मैं उसे कम करना चाहती हूँ। बट ये ना मैं एक्सरसाइज करने की सोचती हूँ हन्नू, मैं एक्सरसाइज करने की सोचती हूँ तो मेरा बॉडी में इतना पेन हो जाता है ना, वो अनबियरेबल होता है, मैं नहीं कर सकती। तो फिर सोचते छोड़ो यार, ठीक है जैसी हूँ अच्छी हूँ, लेकिन ना मेरे भाई की शादी आ रही है दिसंबर में, तो मैं चाहती हूँ थोड़ा बहुत वेट तो कम हो जाए यार। अब काफ़ी चीज़ें हैं, टैबलेट्स हैं, शेक्स हैं कि इसे पी के वेट कम होता है, बट मेरे को डर लगता है कि ये सब चीज़ें मैं लूँगी तो कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो जाए, क्योंकि एक्चुअली मेरे को ना अभी जो गुन्नू के सी सेक्शन के टाइम पे मेरे को लंग्स में मेरा पानी भर गया था, जिस वजह से मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी, और वो मैंने 1-2 महीने में रिकवर किया था। तो इस वजह से ना बॉडी मेरी थोड़ा वीक हो गई है, और मैं सोच रही हूँ ऐसी कोई मैं चीज़ लूँगी आयुर्वेद की या कुछ भी तो कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो, तो फिर सोचती हूँ फिर छोड़ देती, छोड़ेगा। अब देखो कितनी एक्सरसाइज होती है, कोशिश करती हूँ थोड़ा बहुत करने की, थोड़ी डाइटिंग करने की, जिससे कि वेट थोड़ा बहुत तो कम हो, देखो क्या होता है। चलिए अब हम दिन के खाने की तैयारी करते हैं, पहले थोड़ा हन्नू गुन्नू के साथ मस्ती कर लेती हूँ। गुन्नू क्या कर रहा है? ये हमारी हन्नू ऊंचाई पे चढ़ी है, नीचे उतरो। खड़ा हो जा बेटा, मेरा तबीयत खराब हो गई मेरे गुन्नू की। गुना गुना हाँ। गुन्नू दीदी कहाँ है? दीदी कहाँ है? दीदी दीदी ये दी। हनु क्या कर रहे हो? गुन्नू ये दोनों की मस्ती। हाय मम्मी, हाँ देख गुन्नू रो पड़ी। क्या हो गया बेटा? नीनू आई, सो जाना। हनु बेटा खड़ा हो, देख देख हनु, चलो। अरे कौन सी हो गया मेरे बच्चे? हनु कहाँ चढ़ोगे दोनों? ओ बाबा रे, एवरेस्ट पे चढ़ गए तुम दोनों। गुन्ना तू नीचे उतर, दीदी ऐसी हरकतें मत करो, तुम गिरोगी। हनु बेटा बेटा मुझे दर्द हो रहा है, हट जा। आई बाबा, हनु छोड़ो। गुन्नू बेटा मत करा, लगेगी। हनु पैर हटा, बहन के लग गई, बहन के लग गई। हट जा हट जा, हटाओ पैर, हटाओ हटाओ पैर, पैर हटाओ। और जाओ, और जाओगी बहन दीदी के पास। आ जा मेरा बच्चा, आ जा आ जा। अच्छा ले छोड़ से। दिन में डिसाइड हुआ है कि खिचड़ी बनाएंगे, किसी को ज़्यादा भूख नहीं है, तो मैंने खिचड़ी की तैयारी कर ली है। इसमें मैंने मूंग की खिचड़ी जो है उबाल दी है, उसे मैं प्याज टमाटर में छौंक दूँगी, जिससे कि वो और भी टेस्टी बन जाएगी। तो मैंने खिचड़ी को छौंक दिया है प्याज टमाटर और लहसुन में। देखिए मेरी खिचड़ी बन चुकी है, ये मैंने मूंग दाल की खिचड़ी बनाई है। अभी हम गुन्नू को खिचड़ी खिला रहे हैं। वैसे इस बात की कोई टेंशन नहीं है, गुन्नू जो है सब कुछ खाती है, इसे हमने सब कुछ टेस्ट करा रखा है और ये बिल्कुल आनाकानी नहीं करती। जबकि हन्नू जो है वो बहुत चूज़ी है, वो सिर्फ ओट्स और खिचड़ी खाती है, बहुत परेशान है उसकी वजह से, वो कुछ नहीं खाती। नहीं टचवुड, अपनी गुन्नू ऐसी नहीं है। गुन्नू तुम क्या कर रही हो? तुम खिचड़ी खा रहे हो, बहुत प्यारे बच्चे हो तुम। सबको पाकर तो आज गुन्नू बहुत मस्ती के मूड में है। अच्छा गुन्नू सुन बेटा, खा लो पहले।
आज का दिन पता ही नहीं कैसे निकल गया, मतलब कब सुबह हुई कब शाम हुई कुछ नहीं पता। और मतलब घर में वही डेली रूटीन। एक्चुअली आज ना हमारा मंदिर जाने का प्लान था। तो हमारे मतलब जो कोटा में जो मंदिर है ना वो बहुत माने हुए हैं, मतलब बहुत अच्छे हैं माने हुए इन द सेंस कि हम जो भी उनसे वहाँ से कुछ मांगते हैं वो ना हमें मिल जाता है। मतलब ऐसा मेरा एक्सपीरियंस है, काफ़ी लोगों ने कहा भी है। और मतलब आप यहाँ के जो मंदिर देखोगे ना आपको ऐसा लगेगा पहाड़ों के मंदिर में आ गए हो, क्योंकि चंबल के किनारे सारे मंदिर हैं। और आप जब किसी मंदिर में जाओगे ना आपको चंबल नदी दिखाई देगी और ऐसा लगेगा कि आप मतलब चंबल नदी के साथ साथ ना चल रहे हो। बहुत अच्छा सीन लगता है। क्योंकि जब मेरी शादी हुई थी मैं गई थी यहाँ के मंदिरों में घूमने गई थी, तो मुझे बहुत अच्छा लगा था। और मतलब वो एक्सपीरियंस इतना अच्छा भी होता है, हॉरिबल भी होता है। हॉरिबल इसलिए क्योंकि चंबल का जो पानी होता है बहुत काला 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 होता है। और मतलब रात के टाइम शाम के टाइम वहाँ पे जाओ तो बहुत अजीब सा सीन लगता है देखने में। लेकिन यहाँ के मंदिर बहुत अच्छे हैं। तो यहाँ पे बहुत मंदिर हैं, खड़े गणेश जी, गोदावरी के बालाजी, बोट के बालाजी और साईं बाबा जी, मतलब बहुत सारे मंदिर हैं। बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे। तो आज जो हमारा प्लान था वो था बोट के बालाजी जाने का। वैसे हम कभी गए नहीं हैं लेकिन काफ़ी लोगों ने सजेस्ट किया कि वहाँ पे जाओ और हन्नू गुन्नू को दिखाओ, मतलब वहाँ पे दर्शन करा के आओ। तो हमने सोचा था वहाँ पे जाएंगे, लेकिन गुन्नू की तबीयत काफ़ी मतलब थोड़ी ख़राब सी हो रही थी, जैसे कोल्ड का फुस्को हो रहा है। तो इस वजह से हम आज का प्लान हमारा कैंसिल हो गया। तो मैंने सोचा था कि मैं आपको भी दिखाऊंगी, मंदिर जाऊंगी। तो नहीं कोई बात नहीं, नेक्स्ट वीक चल देंगे, जाना तो है ही। और हन्नू गुन्नू को दर्शन भी कराने हैं तो मैं आपको दिखाऊंगी। एक्चुअली मैं जहाँ पे जिस मंदिर भी जाऊंगी ना, जहाँ पे यहाँ पे इतने सारे पिकनिक स्पॉट हैं, बहुत अच्छी अच्छी जगह हैं, तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। तो अभी तो फ़िलहाल आज का तो कोई प्लान है नहीं, आज का दिन तो ऐसे ही निकल गया। तो देखो क्या होता है। अब दिन में भी इतना किसने कुछ खाया नहीं, एक्चुअली छुट्टी के दिन ज़्यादा कुछ बनता भी नहीं है। और गुन्नू छोड़ बेटा, ये देखो क्या करी गुन्नू। गुन्नू हाय बोलो, हाय। वो देखो सामने सामने, वो देखो किसी कर दो बस, तो किसी कर। अच्छा लॉयन कैसे करता है, शेर कैसे करता है? इस शेर की आवाज़ निकालने में से खांसी आ जाती है कुछ। बस इनके साथ ही खेल रहे हैं। अभी इनके पापा जो हैं वो अभी थोड़ा कहीं बाहर गए हुए हैं, फिर आएंगे, देखो फिर क्या होता है। आज मैं आपको, चलो मैं छत पे ले जाती हूँ। ये हमारे 2 पेट्स हैं। ये है गिट्टू, ये है कैंडी। एक्चुअली कैंडी की ना अभी थोड़ा तबीयत ख़राब हो रही है, तो इसका भी ट्रीटमेंट चल रहा है। इसकी ना आँखों में थोड़ा सा ऐसा घाव सा हो गया है। लेकिन हमारी जो कैंडी है वो मस्त है। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये हमारी छत है। हाँ हाँ, एक्चुअली मैंने इस कपड़े सुखाए थे, देखिए। एक्चुअली मेरे जो फादर इन लॉ हैं उनको जो है पौधे लगाने का बहुत शौक़ है। तो उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पौधे लगा रखे हैं, देखिए। थोड़े बहुत पौधे जो है मुरझा गए थे बीच में। नीचे ये है, ये हमारी कैंडी है, सॉरी ये हमारी गिट्टू है और ये हमारी कैंडी है। इनको बस हम घुमाने के लिए नीचे लेके जाते हैं, फिर रहते हैं छत में ही है। ये हमारी छत है, ये देखिए, आपको दिखा दो पूरा। और ये हमारा झूला है, यहाँ पे हम बैठ के झूलते थे, मतलब झूलते भी हैं लेकिन अब कम आते हैं, ये थोड़ा सा टूट गया है। देखिए ये दोनों अपने काम पे लग गए। गुनू क्या कर रहा है? हनु हनु
देखो जंप करो अनु जंप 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 जल्दी आ जाओ 1 2 यस गुनु खुशी कर हाय फ्लैंग किसी का दो फ्लैंग किसी गुनु हन्नू के पीछे लगी रहती है जहाँ ये जाती है हन्नू गुनु वहीं जाती है कभी डर लगता है कि इसके लग ना जाए आ जाओ गुनु आओ आजा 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 ना अभी थोड़ा ना आना है गुनु देखो क्या कर रही है क्या कर रहे हो क्या कर रहे हो कौन है वहाँ पे वो कौन है पकड़ दो उसे आज का दिन भी निकल गया पता ही नहीं लगा कब सुबह से रात हो गई है गुन्नू की भी तबीयत ख़राब है तो वो सो गई हनु भी सो गई बस मैं भी जा रही थी सोने क्योंकि आज खाना भी नहीं बना किसी को मन ही नहीं होता कुछ खाने का जाने का प्लान भी था मंदिर बट वो भी कैंसिल हो गया कोई बात नहीं जब गुन्नू ठीक हो जाएगी उसके बाद हम चलेंगे और मैं आपको भी अपने साथ लेके चलूँगी तो इस व्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ अगर आपको व्लॉग अच्छा लगा हो और गुन्नू की वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना चैनल को ताकि मैं हन्नू गुन्नू दोनों की वीडियोस आपको दिखाती रहूँ आपको कोटा में जितनी भी जगह हैं जितने मंदिर हैं पिकनिक स्पॉट है जहाँ पे भी मैं जाऊँगी मैं आपको अपने साथ लेके चलूँगी मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है सबके साथ रहना अपना ध्यान रखना सेफ रहना हेल्थी रहना आज के लिए इतना ही आप गुड नाइट सबको बाय।